इस चिड़िया के वजह से 16,000 करोड़ रुपए का एक आविष्कार हो गया। देखो, अधिकतर जो भी सबसे बड़े बड़े इन्वेंशन होता है वो सभी हमारे नेचर से कॉपी करके बनाया जाता है और उसी के हिसाब से उसमें क्वालिटी ऐड किया जाता है। और ये जो चिड़िया है इसमें क्वालिटी की कोई कमी नहीं है। ये है पैराग्राइन फैल्कन, जो 320 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से शिकार करता है और इसकी आंखें हम इंसानों से 8 गुना ज्यादा पावरफुल है। ये अपने शिकार को पलक झपकते ही मार देता है। फैल्कन हमला करने में इतने तेज होते हैं कि इनके शिकार को भी पता नहीं लगता कि वो शिकार हो चुके हैं। और इसी को देखते हुए इस B2 बॉम्बर का आविष्कार किया गया और ये हर एक B2 बॉम्बर 16,000 करोड़ रुपए का है। और इस B2 बॉम्बर में 1010 किलोमीटर का टॉप स्पीड ऐड किया गया है, जो फैल्कन का 3 गुना है।